दोस्तों हम आपके लिए लेके आए हैं मिल्टन की इलेक्ट्रिकल किटली। दी हैं दोस्तों ये 1.5 लीटर की पूरी मिल्टन की इलेक्ट्रिकल किटली है। देख सकते हैं बहुत ही तगड़ा ये ब्रांड है, बहुत ही तगड़ी इसकी एप्लीकेशंस आती है। और दोस्तों 1350 वाट के साथ में यह किटली वर्क करती है। चाहे आपको ग्रीन टी हो, कॉफ़ी हो, चाय वगैरह बनानी हो, पानी गर्म करना हो, आपको बहुत काम ये दोस्तों देगी। जी हाँ दोस्तों, तो बहुत ही तगड़ा ये प्रोडक्ट है, बहुत ही धांसू प्रोडक्ट है। देख सकते हैं नीचे इसमें एलिमेंट के लिए दिया हुआ है। देख सकते हैं बहुत ही तगड़ा ये काम करती है। और इसे फ्लिपकार्ट से ख़रीद सकते हैं ओनली 999 रुपये में, या मिंत्रा से ख़रीद सकते हैं, लिंक कोने में है, क्लिक करके आप इस किटली को ख़रीद सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त किटली है। जी हाँ दोस्तों।